आप लोग बताना आप लोगों की बाइक में ये इशू होता है या फिर नहीं होता। ये हंटर 350, बट ये जो आती है ना भाई छन छन वाली जो आवाज आती है, ये इसके अंदर से आना स्टार्ट हो जाता है। अभी चेक करो भाई इसकी साउंड किस तरह से चेंज हो गई है पूरी। ZPM ब्लॉग्स। सॉरी फ्रेंड, वन सेकंड, गुड आफ्टरनून, वेलकम बैक टू अवर ZPM ब्लॉग्स। तो ये रही भाई आपके सामने अपनी पल्सर N150 रेड ब्यूटी, और आज मैं आप लोगों को ना इसके अंदर एक इशू दिखाने वाला हूँ जो मुझे लगता है भाई, बाकी यार आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है। मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ जो मुझे यार इसके अंदर प्रॉब्लम लगती है। बाकी काफ़ी सारे कमेंट भी यार मेरे पास आते हैं, तो वो यार मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ किस तरह की यार ये रहती है। वो क्या ना, थोड़ा सा इसका ना लो RPM पे अगर आप इसे चलाओगे तो भाई परफेक्ट एकदम स्मूथ चलने वाली है। बट अगर हाई RPM पे लेके जाओगे, थोड़ी देर इसे राइड करोगे, समथिंग 5 किलोमीटर टू 10 किलोमीटर, या फिर डिपेंड करता है कितनी स्पीड पे आप लोग उसे राइड कर रहे हो, तो उसके बाद में ना इसकी पूरी टोटली साउंड चेंज हो जाती है। तो वो मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। बाकी ना जिन भी भाई लोगों के पास में N150 है, तो प्लीज़ यार आप लोग बताना आप लोगों की बाइक में ये इशू होता है या फिर नहीं होता। बहुत सारे कमेंट थे मेरे पास, तो वो उन भाई लोगों की बाइक में भी ये साउंड आती है। बाकी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। अगर जैसे कि भाई सपोज दैट कि अगर आप ये न्यू लेना चाह रहे हो ना, अगर आप लोगों को भाई ये बाइक लेनी है, तो उस टाइम पे अगर आप इसे राइड रिव्यू लोगे ना, तो किसी भी तरह का आप लोगों को इसमें इशू देखने के लिए नहीं मिलेगा। इसके इंजन से रिलेटेड साउंड भी आप लोगों को ठीक ही देखने के लिए मिलेगी। बट जब थोड़ी देर राइड करते हैं ना, वो इशू तब निकल के आता है। तो अभी देखो, अभी ना ज़्यादा यार ये राइड की नहीं है, तो इसे कंटिन्यू राइड करने के बाद में मैं आप लोगों को साउंड दिखाऊंगा। पहले अभी चेक कर लो कितनी स्मूथ इसकी साउंड होने वाली है। तो कुछ इस तरह से इसकी साउंड रहेगी, एक बार आप चेक कर लो। तो ये भाई इसकी साउंड रहती है। टेपिड वगैरह की किसी भी तरह की कोई भी आप लोगों को इसमें ना साउंड देखने के लिए नहीं मिलेगी, अगर आप इसे ना लो RPM पे चलाते हो। इंजन में से भी चेक कर लो, किसी भी तरह की टिक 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 तरह की कोई भी साउंड नहीं आने वाली है। बट अभी मैं इसे थोड़ा सा राइड करके आप लोगों को दिखाऊंगा। बढ़िया भाई बढ़िया। ZPM ब्लॉग्स आ जाओगे ब्लॉग में। ब्लॉग ये भी जा रहा है मैं शूट करने के लिए। ZPM ब्लॉग्स, हाँ ZPM पीछे है लिखा हुआ, आगे भी लिखा हुआ। चलो भाई, अभी यार ये भाई वगैरह मिल गए थे, बट चलो अभी तो यार अपन चल रहे हैं। तो अभी आप लोगों ने ना चेक कर लियो कि किस तरह की इसकी साउंड आ रही थी। बाकी आप लोगों को ना अभी आगे चल के पता चलेगा किस तरह से इसकी ना साउंड ना टोटली डिफरेंट हो जाती है। तो वो भी मैं आप लोगों को दिखा दूंगा ना। ज़्यादा राइड यार मैं करूँगा नहीं, सिटी में राइड होगी। तो भी कितना है 4783 भाई ये है। बट चलो फिलहाल अभी खींचते हैं अपनी बाइक को, खींचेंगे नहीं तो वो तो आप लोगों को खुद ब खुद यार पता चल जाएगा। तो वैसे तो बड़ी स्मूथ यार ये रहती है, एकदम परफेक्ट रहती है, बहुत ही ज़्यादा स्मूथ। अगर इंजन देखो, चाहे गियर शिफ्टिंग में कभी कभी ये थोड़ा बहुत कर देती है। तो बाकी कुछ भाई लोग कहने वाले हैं भैया कि यार आप लोग ना थोड़े से इसके इशू ही बताते रहते हो। तो भाई हर किसी इंसान को ना भाई थोड़ी मतलब एडवांटेज तो पता रहती है, तो डिसएडवांटेज उसी भाई को पता होता है ना जिसके पास में बाइक होती है। तो सबसे मेन चीज़ यार वही चीज़ बताना रहता है, क्योंकि अपने पास ना बहुत N150 लवन है। तो और बाकी भाई लोग ना कुछ हैं जो यार लेने वाले होते हैं, तो उन्होंने ना ये सारी चीज़ें पता यार होनी चाहिए। तो उसी वजह से वैसे तो स्मूथ चलती है। अभी साउंड भी आप लोग किसी तरह की इसमें आने नहीं वाली है। ज़्यादा तेज़ वैसे खींचूंगा नहीं ज़्यादा तेज़, बट जो नॉर्मली चलाते हैं वैसे चलाएंगे। बाकी ना मुझे यार आप लोगों से एक चीज़ पूछनी है, आप लोग बताना कि मतलब N150 से ना प्योर एग्जॉस्ट नोट का यार आप लोगों को ब्लॉग चाहिए, तो नाइट राइड पे या फिर डे में किसी भी तरह का प्योर एग्जॉस्ट नोट किस तरह की इसकी साउंड रहती है, वो यार आप लोगों को पता चल जाएगा। मन किया था मैं भी आप लोगों को जल्दी वीडियो दे दूंगा, बट टायर हगर का वीडियो भाई मैंने ना एक ऑनलाइन किया है, तो वो जल्दी आ जाएगा, फिर मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। बैटर लगने वाली है, उसके बाद में गंदी बहुत ज़्यादा होती है ना, तो वो इशू रहता है इसके अंदर, तो वो भी सॉल्व हो जाएगा जल्दी। अभी तक तो भाई स्मूथ है, इतनी जल्दी चेंज होती नहीं है, बट अब बहुत जल्दी हो भी जाती है। अभी तो राइड भी कहाँ की है भाई, समथिंग 1 to 2 किलोमीटर यार मैंने राइड की है। और एक लोग को पीछे बैठा लोग ना, तो वो तो भाई एकदम ही अब भाई ये रॉन्ग साइड पे लेके आते हैं, फिर भाई चिपक जाते हैं यार ये। ना भाई डिपर लेके आएंगे ना कुछ, और तेज़ और लेकर के आते हैं। चलो आप लोगों को बताऊंगा किस टाइम पे इसकी साउंड चेंज हो जाएगी ना। बाकी आप लोगों को लास्ट में बाइक थोड़ी मैं रोक करके दिखाऊंगा किस तरह से स्टार्टिंग में इसकी साउंड थी, और लास्ट पे जो है थोड़ा सा राइड करने के बाद में किस तरह से इसकी साउंड हो जाती है। एक ये चेक कर लो भाई N150, इसका रेयर मडगार्ड देखो भाई, मैं अपनी का तो दिखा नहीं पाता, हिलता भाई किस तरह से है इसका ये टायर हगर लो RPM पे। वाइट कलर जो भाई अपने पास थी UP219242, ये भाई UP21DA9242
यार मेरी वाली का क्या नंबर था यार, जो अपनी यार मतलब लगता है यार ऐसी है कि जैसे वो हो। नंबर वगैरह यार भूल रहा हूँ मैं थोड़ा सा, यार नंबर याद नहीं आ रहा। नंबर तो कुछ ऐसे ही था यार, चेक करता हूँ यार एक बार बाइक रोक के। 9445 था, मुझे लगा यार नंबर यार यही है 9445 नंबर। तो भाई थोड़ा सा ही डिफरेंट था, बट यार मुझे लगा कि हाँ भाई आई थिंक यार अपनी वाली है जो थी, ये जो चोरी हो गई कुछ टाइम पहले। रोक लेता भाई अगर होती तो यार अपनी यार। 3 महीने हो गए और अभी तक यार उसका क्लेम वगैरह भी आया नहीं है, ज़्यादा यार हो गए तो उसमें भी ना क्लेम वगैरह आने में भी यार बहुत टाइम लगता है, वो भी यार आप लोगों को बता दूँ मैं। तो अभी चेक करो भाई, इस टाइम पे ना इसकी साउंड चेंज हो जाती है। मैंने समथिंग ना 4.5 किलोमीटर यार ये राइड की है, तो अब इसके अंदर से थोड़ी साउंड आनी स्टार्ट हो जाती है। चेक करो। एंड आई डोंट नो यार आप लोगों को हेलमेट में आ रही होगी तो रोक करके वो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो ये भाई 5 to 6 किलोमीटर आप इसे अगर सिटी में राइड करोगे, हाईवे पर राइड करोगे, तो साउंड इसके अंदर जल्दी चेंज हो जाती है और वो ना बहुत इरिटेट करती है अगर आप इसे लॉन्ग टूर वगैरह पे कहीं पे लेकर के जाते हो। मैं तो भाई इसे बद्रीनाथ लेके गया था तो वो साउंड इसके साथ साथ भाई चलती है। बट कुछ भाई लोग कहते हैं कि नॉर्मल है। भाई नॉर्मल यार कैसे हो सकती है, बट अगर सारी बाइक्स में कोई एक सेम इशू हो फिर तो आप लोग कह सकते हो कि हाँ नॉर्मल है ये हंटर 350। बट इसमें भाई नॉर्मल नहीं कह सकते, सस्पेंशन की साउंड आती है इसमें, वो भी यार कहते हैं कि नॉर्मल। भाई नॉर्मल क्यों है, किस रेयर सस्पेंशन में से भाई साउंड आती है। बट मेरा भाई मेन काम तो भाई आप लोगों को बताना था। अगर आप लोगों को ये कोई इशू नहीं लगता तो वो आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता। बाकी तो मैं आप लोगों को दिखा दूंगा अभी किस तरह से, और इसकी साउंड अभी चेंज हो जाएगी थोड़े टाइम बाद में। ये चेक करो, ये चेक करो, ये इस तरह से साउंड आती है भाई। ये चेक करते रहो भाई। अब यहाँ अलग ही आ रही है अब तो इसमें जो साउंड आती है ना, और ये टेपिड के अंदर की से भी भाई इसके अंदर ना एक मतलब साउंड वगैरह आती है, तो वो ना सेम ये इसका वो ये टिक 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 की। और अभी मैं आप लोगों को कहीं ना आगे चल कर रोक करके दिखाने वाला हूँ। और ज़्यादा यार मैंने ना इसे राइड किया नहीं है, समथिंग 8 किलोमीटर यार मैंने इसे राइड किया। थोड़ा और खींचूंगा ना तो बहुत गंदी तरह से इसके अंदर से साउंड आने वाली है। तो ये चीज़ है भाई N150 के अंदर। अगर आप लोग भी परचेज़ करने का सोच रहे हो ना तो देख लेना आप लोग एक बार। थ्रोटल छोड़ने के बाद में बिल्कुल क्लियर साउंड आती है। अभी साइड में लगाता हूँ फिर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। अभी चेक करो भाई इसकी साउंड किस तरह से चेंज हो गई है पूरी। ये चीज़ चेक करो। और ये ना मैंने मतलब ठीक तरह से राइड किया, उस तरह से हाई पर राइड नहीं किया कि थ्रोटल कम ज़्यादा कुछ ज़्यादा अलग तरह से मैंने इसे खींचा हो। नॉर्मल राइड जिस तरह से भाई सिटी में करते हैं सेम उस तरह से। आई मैं आप लोगों को थोड़ा रोक के दिखा देता हूँ। हेलमेट में आप लोगों को उस तरह से साउंड आने नहीं वाली है, तो साइड में लगाते हैं फिर मैं आप लोगों को दिखाऊंगा किस तरह से भाई इसका रहता है इसके साथ। हट भाई, अभी लगाता हूँ थोड़ा सा इधर, तो अभी यार आप लोग चेक करना। और ये मैंने कितना 11 किलोमीटर यार ये मैंने राइड किया, और उसके बाद में इसकी साउंड ना किस तरह से चेंज हो जाती है वो भी चेक करो। मतलब ये नहीं है कि 11 किलोमीटर के बाद में ही। वाइजर करते हैं ऑन। ये जो आती है ना भाई छन छन वाली जो आवाज़ आती है, ये इसके अंदर से आना स्टार्ट हो जाती है और ये परमानेंट रहती है। आप लोग इसे थोड़ी सी राइड करने के बाद में ना आप लोगों को ये साउंड इसमें देखने के लिए मिलेगी। ये चीज़ रहती है भाई इसके अंदर, और यही चीज़ थी जो मुझे यार आप लोगों को दिखानी थी, शेयर करनी थी आप लोगों के साथ में। बाकी ना बहुत लोगों के अभी नेगेटिव कमेंट यार आने वाले हैं, वो तो कंफर्म है। बाकी यार आप लोग बताना आप लोगों की बाइक में भी यार ये इशू आता है फिर नहीं आता है, आई डोंट नो यार। ये साउंड ना इसी में आती है यार अपनी N150 में। बाकी अदरवाइज़ ज़्यादा कोई बाइक और किसी बाइक में यार ये मैंने देखा नहीं है। इतनी राइड भी नहीं की है, छोटी सी यार एक राइड थी अपनी। बाकी यार आप लोग बताना आप लोगों के लिए अगर ये वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल हो तो। बट चलो फिलहाल अभी के लिए तो यार इतना ही। बाकी मिलते हैं यार आपसे अपने नेक्स्ट ब्लॉग में। बहुत इंटरेस्टिंग ब्लॉग में भी यार अभी आने वाला नेक्स्ट ब्लॉग। बट फिलहाल अभी के लिए तो इतना ही, मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।